अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रज़ा हूँ, मेरे साथ करामत मुग़ल साहब मौजूद हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इस वक्त मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है, जिसमें 28वीं तरमीम की जो बाज़गश्त है, उसके अलावा आज जो अनमोल उर्फ़ पिंकी जिनको अरेस्ट किया गया था, एक मशहूर जो है वो ड्रग डीलर्स हैं, और आज जो उन्होंने इंकशाफ़ात किए हैं, उसको लेकर और उससे पहले जो इंकशाफ़ होते रहे हैं, उस पे आज हम बात करेंगे। करामत मुग़ल साहब, सबसे पहले तो ये बताएँ कि जब अनमोल उर्फ़ पिंकी को जब गिरफ़्तार किया गया, तो एक तासुर ये दिया गया कि 28वीं तरमीम शायद आ रही है, तो शायद नहीं आ रही, मेरे ख्याल में कन्फर्म आ रही है, और पीपल्स पार्टी जो है कहीं न कहीं मुज़ाहमत करती हुई नज़र आती है। शायद उनको कहीं न कहीं एडजस्ट करने के लिए, उनको फिक्स करने के लिए ये मामला लग रहा था। लेकिन आज जो लग रहा है कि बनी गाला से जिस तरह जोड़ा जा रहा है, और उसने कहा कि मुझ पर तशद्दुद किया गया और प्रेशर दिया जा रहा है कि आप बनी गाला के किसी बंदे का नाम लें, और यकीनन वो शख्सियत इमरान खान ही हो सकती है, जिस तरह जहाँ से जोड़ा जा रहा है। आप इसको कैसे देखते हैं? पहली बात तो ये है कि 28वीं तरमीम शहर इक़्तिदार में बहुत सी तफसीलात बहुत से सहाफ़ियों के पास पहुँच गई हैं, नहीं पहुँची तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के पास नहीं पहुँची। उन्होंने परसों ये इरशाद फरमाया था कि मुझे 28वीं तरमीम के बारे में अभी कुछ इल्म नहीं है, लेकिन उसी रात यहाँ पर एबीएन न्यूज़ पर राना सनाउल्लाह साहब थे और वो कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी और हमारे दरमियान राब्ते भी हैं, मुशावरत भी जारी है, और ख़ास तौर पर 4 एक मुसव्वदों की बात की जा रही थी कि तकरीबन 4 मुसव्वदे इस वक़्त 28वीं तरमीम के हवाले से ज़ेर बहस हैं, जिनमें पीपल्स पार्टी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, ट्रस्ट के साथ उनके साथ चल रही है। लेकिन हुँ, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जहाँ 26वीं तरमीम के वक़्त ये कहते थे ना, ब्रूट मेजॉरिटी के साथ हम ये तरमीम लाएँगे, हुँ, 27वीं तरमीम पर वो जनाब लुटियाँ डाल रहे थे, अब 28वीं तरमीम पर अफ़सुर्दा है और वो कह रहे हैं कि हमारी पार्टी के बगैर ये तरमीम नहीं हो पाएगी। अब उस हालात को एक साइड पर रखकर पिंकी की जानिब आई है कि पिंकी इस वक़्त जो है उनका ज़िक्र किया जा रहा है बयानिए के लिए, हुँ, कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का वो बयानिया जो गुज़श्ता तकरीबन 27 साल से चल रहा है, फिर 1 साल 4 साल उनकी जो हुकूमत रही, उसके बाद 4 साल से वो हुकूमत से बाहर हैं। तो बयानिया की जंग में इस वक़्त एस्टेब्लिशमेंट को, हुकूमत में बैठी हुई तमाम जमातों को मुश्किल तो पेश आ रही है। क्योंकि 8 फरवरी 2024 के इलेक्शंस आपने भी कवर किए, हमने भी किए कवर किए, उसमें ग्राउंड रियलिटी और पार्लियामेंट में जो शक्लें हमें नज़र आती हैं, हुकूमत में बैठे हुए जो साहिबान हमें नज़र आते हैं, वो टोटली मुतज़ाद हैं। जो वोट डाला गया, जो एग्जिट पोल था, जो लोगों के जज्बात थे, वो बिल्कुल डिफरेंट है। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का बयानिया जो है, वो इन लोगों से टैकल नहीं हो रहा। उसमें मसला ये है कि अवाम जो है, जिनने वोट दिया था, खामोश इनकलाब लाए थे, वो बयानिए का जो ज़िम्मेदारी है, वो खुद लेकर चल रहे हैं, क्योंकि इमरान खान की जेब में जो खोटे सिक्के हैं, जो पार्लियामेंट में मौजूद हैं, जो सेनेट में मौजूद हैं, जो पार्टी के ओहदेदारान हैं, उनमें से कोई एक शख्स भी आपको ऐसा नज़र नहीं आता जिसको आप कहें कि ये इमरान खान के नज़रिए का बोझ लेकर चल शामिल है। रहा है, बयानिए को लेकर चल रहा है। सब पर उँगलियाँ उठाई जाती हैं, सबको ये कहा जाता है कि शायद ये एस्टेब्लिशमेंट की उँगली पकड़ कर चल रहे हैं, ये इमरान खान के बयानी का बोझ नहीं उठा रहे। 6 माह से अगर इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी लगा जाती है, आपको लगता है इनमें से किसी एक शख्स को भी ऐसी फ़िक्र हो कि इमरान खान के साथ सलूक क्या किया जा रहा है? अगर सलमान राजा साहब एक बयान देते हैं और कहते हैं कि इमरान खान की एक आँख ज़ाया हो चुकी है, और उनके चेहरे के तासुरात अगर आप देखते हैं तो उनमें ना परेशानी आपको नज़र आती है, ना कोई फ़िक्र नज़र आती है कि वो उस पार्टी के एक नुमाइंदे हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं, जिस पार्टी के चेयरमैन की अगर एक आँख ज़ाया कर दी गई है और उनको परेशानी नहीं है कि उनके साथ इस वक़्त क़ैद-ए-तन्हाई में क्या कुछ हो रहा है, उनकी फ़ैमिली को क्या कहा जा रहा है, उनकी अहलिया के साथ क्या सलूक किया जा हुँ, रहा है, कोई बिल्कुल आपको परेशानी नज़र नहीं आती, तो फिर उन्होंने इमरान खान के नज़रिए का बोझ कैसे उठाना है? हुँ, सड़कों पर कैसे आना है? गुज़श्ता साल आपको याद होगा, ईद उल फितर से पहले ये खबर आई थी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को इमरान खान ने ये ज़िम्मेदारी दी है, वो तहरीक-ए-तफ़्ज़ीह-ए-आईन पाकिस्तान के प्लेटफ़ॉर्म से मौलाना फजल रहमान के साथ मिलकर आइंदा के लाहे अमल पर काम करें, और सड़कों पर आने का जो भी लाहे अमल है उस पर बैठकर जो है फाइनल उसको करें। लेकिन देख लीजिए, साल गुज़र गया, ईद गुज़र गई, असद कैसर साहब उन दिनों लंदन चले गए थे, उन्हें परवाह नहीं थी कि मौलाना फजल रहमान उनके साथ आएँ, तहरीक-ए-तफ़्ज़ीह-ए-आईन पाकिस्तान जो है वो लोगों को मोबिलाइज़ करे और सड़कों पर आए। कुछ ऐसा नहीं किया गया। उसके बाद 1 साल पूरा गुज़र जाता है, एक बड़ी तब्दीली आती है। खैबर पख्तूनख्वा जहाँ में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत है, वहाँ पर गंडापुर साहब को हटाकर एक नया चेहरा लाया जाता है, और उससे तवक्को भी यही की जाती है कि इमरान खान ने नए खून का इंतखाब इसलिए किया है ताकि वो सड़कों पर आए, मुज़ाहमत को लेके आए, जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की पहचान है। अब खुद सोचिए कि अगर इस वक़्त इमरान खान जेल में ना होते, हुकूमत से बाहर ही होते, अपोज़िशन में होते, और यही लोग हुकूमत में होते, इमरान खान क्या कर रहे होते? क्या वो सड़कों पर आपको नज़र ना आते? क्या वो जलसे जुलूस करते हुए आपको नज़र ना आते? वो आवाम के साथ कनेक्ट होते आपको नज़र नहीं आते?
यही वो कर रहे होते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शायद मजबूरी कुर्सी बन चुकी है, ओहदे बन चुके हैं। अब एक खबर तो कल ये भी हम तक पहुंचाई गई कि हो सकता है बहुत जल्द सुहेल अफरीदी साहब ये 48 घंटे बाद मंगल को आपको सड़कों पर नजर आए और इस दफ़ा अवामी इनकलाब, अवामी तायद के साथ आए। खैबर पख्तूनख्वा से जितने वज़रा होंगे, कल है एक और बड़ी काबीना बनने जा रही है, 14-15 लोग उसमें ऐड होने जा रहे हैं। उसके बाद एक बड़ी सी काबीना और बड़ी सी पार्लियामेंट जहाँ पर 92 मेंबरान हैं उनके साथ अवाम को मिलाकर सड़कों पर आए और अवामी जुलूस की शक्ल में आपको डयाला की तरफ बढ़ते हुए नजर आए। लेकिन अब शायद बहुत देर हो चुकी है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट को वो गुर मिल चुका है कि इनको काबू कैसे करना है, इनको पिंडी में दाखिल होने से कैसे रोकना है, इन पर मुकदमात कैसे बनाने हैं। क्योंकि वो जो फाइलों में दबा पड़ा है ना कि इस FIR में 16,000 नामालूम है, उनमें किसी का भी नाम डालना अब उनके लिए बहुत आसान काम है। 9 मई को सुहेल अफरीदी साहब कहाँ थे, वो सबूत पड़े हुए हैं, लेकिन उनको फिर उसी केस में नामजद कर दिया जाता है जिसकी इंक्वायरी वो खुद खोल कर बैठे हुए हैं कि जुडिशल कमीशन इस पर बने। और 9 मई जो रेडियो पाकिस्तान पर हमला हुआ था उसका कच्चा चटा खोल के सामने लाया जाए, दूध का दूध और पानी का पानी किया जाए। लेकिन अब देखें किस्मत उनकी, उसमें उनको नॉमिनेट कर दिया जाता है। फिर इलेक्शन कमीशन जो हरकत में आया हुआ है कि वो जलसा जो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के बाहर किया जाता है जहां पर इलेक्शन होने हैं, वहां पर वही ज़ाब्ता अखलाक नाफज कर दिया जाता है कि देखें आपने थ्रेट भी किया है और इन्फ्लुएंस होने की इलेक्शंस पर कोशिश की है। अब वो दो मुकदमात को ज़हन में रखिए कि सुहेल अफरीदी की बेड़ियां क्या है कि एस्टेब्लिशमेंट जब चाहेगी जैसे चाहेगी इस शख्स को नाअहल कर दी, जिसके आने पर कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, क्या बयानियां बनाने की कोशिश की गई। अब भाई ये जो आज पिंकी के साथ हुआ, दो जमातें आपके सामने आ गई कि एक हुकूमत के साथ खड़ी है और एक हुकूमत के मुखालिफ खड़ी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी। पीपल्स पार्टी की मजबूरी इस वक्त वो चीज़ है जो 18वीं तरमीम में दर्ज है। सूबे के पास बैंकिंग का जो इख्तियार है, सूबे के पास जो हेल्थ सेक्टर है, सूबे के पास जो तालीम का मैदान है, अब उन सारी चीज़ों के अंदर से वो जो NFC अवार्ड है उसके अंदर जो शेयर है, अब इन चीज़ों को रिवर्स करने के लिए आपको क्या चाहिए। नए सूबे जो 12 जिनके बारे में अब हम तक भी इतलात हैं कि तकरीबन एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि 4 नहीं, इस मुल्क में 12 नए सूबे होने चाहिए, यानी 16 सूबे होने चाहिए। मुल्क बड़ा हो जाएगा जी, मुल्क नहीं बड़ा होगा, उसमें वो कहते हैं कि खर्चा कम हो जाएगा। अच्छा, हालांकि खर्चे देख लीजिए इस हुकूमत के जजों के लिए कौन सी गाड़ियां मंगवाई जा रही हैं, एक वज़ीर आला के लिए कौन सा जहाज़ खरीदा जा रहा है, क्या कुछ नहीं हो रहा। कहीं आपको खर्चे कम होते नज़र आ रहे हैं, कहीं कोई 1% जो प्रोटोकॉल हम देखते हैं, जो इनके फंक्शंस हम देखते हैं, जो भी ये पॉलिटिकली या सरकारी तौर पर करते हैं, उनमें 1% भी कमी आई हो, बैरूनी दौरों में कोई कमी आ गई हो, वज़रा की तादाद कम कर दी गई हो, या आपको ये लगा हो जो बयान मार्च 2024 में आया और जो बयान एक माह पहले इसी हुकूमत ने दिया कि उस वक्त भी इन्होंने कहा कि हम तनख्वाहें नहीं लेंगे, अब भी ये कह रहे हैं तनख्वाहें नहीं लेंगे। भाई आपका सच कौन सा, पहले वाला या अब इनके दरमियान। करामा साहब एक और भी बात इसमें ऐड कर दीजिएगा, जब 12 सूबे बनेंगे तो पंजाब नून लीग से जाता हुआ सिंध PTI, आपको लगता है पंजाब नून लीग के पास है? 8 फरवरी चलिए, 2024 को मेरी तो बात सुनिए, जो 8 इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाए गए थे ना, उसको जरा ज़हन में लाइए कि पंजाब क्या नून लीग के पास है या नहीं। क्यों काजी फाइज ईसा साहब को ये हुक्म जारी करना पड़ा था कि लाहौर हाई कोर्ट की आलिया नीलम साहबा और सिकंदर सुल्तान राजा साहब बैठकर जो शहजाद मलिक साहब अनाउंस करके आए थे, बना के आए थे जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स, उनको ख़त्म करके अपनी मर्जी के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बना लें, रिटायर्ड जजों को लगा लें। इसकी नौबत क्यों आई थी? कभी आपने सोचा है क्या मुस्लिम लीग नून अगर इलेक्शन जीती होती तो ये वाली, चले बज़ाहिर उनके पास हुकूमत है जिस तरह भी उनको दे दी गई है, ये आपकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, वो जाती हुई तो दिखाई दे रही है। फिर पीपल्स पार्टी के पास सिंध है, सिंध भी उनको जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये इतनी बड़ी कुर्बानी कम से कम पीपल्स पार्टी कैसे देगी? पीपल्स पार्टी के पास हैं वो बंद फाइलें जो मुस्लिम लीग नून, हाँ, जो नैब हरकत में आया, नैब ने जो लियारी सेटलमेंट केस खोला है, नैब ने जो दूसरा सर पर हथौड़ा मारा है कि जो सूबों में केस हम सुनते थे मेगा करप्शन के, वो अब वापस हेडक्वार्टर में होंगी। और आपको वो पेशी भी याद रखनी चाहिए जो मुराद अली शाह साहब की इसी हेडक्वार्टर में हुई थी, जिस पर पुलिस वालों को चपेटें कराई थी पीपल्स पार्टी वालों ने, जो अब इंतशारी टोला और दूसरों को कहते हैं। आपको वो विजुअल याद करने पड़ेंगे। वो मसला है कि प्रेशराइज किया जा रहा है। और 2000 अरब की खबर मैंने कुछ देर पहले भी वीडियो की, उसमें जिक्र किया, मोहम्मद मालिक साहब ने दी थी 2000 अरब की करप्शन की फाइलें, जिसमें पीपल्स पार्टी के
बहुत से लोगों के नाम है। आज कंवर दिलशाद ये कह चुके हैं कि जो फील्ड मार्शल साहब जब बावर्दी सदर बनेंगे तो वो जो अरबों रुपए खरबों रुपए की करप्शन है फिर वो फाइलें खोलेंगे और वो फिर सारा एहतसाब इतना ऐसा एहतसाब करेंगे कि लोगों के दिलों में वो जगह बना लेंगे। वो बात मुझे मुकम्मल कर लेने दीजिए, क्योंकि पीपल्स पार्टी से गलती यही हुई है कि एस्टेब्लिशमेंट से जो मांगते इन इलेक्शंस या इससे पहले पीडीएम की जो हुकूमत बनी थी उस वक्त ले सकते थे ना। जैसे ताहियात इस्तिस्ना सदर साहब ने लिया तो ये फाइलें ख़त्म भी करवा सकते थे। इनसे बेवकूफ़ी ये हुई है, इन्होंने हाल ही फाइलें बंद करवाई हैं। मुस्लिम लीग नून से कुछ नहीं सीखा, जिन्होंने अपने मुकदमात ख़त्म करवाए। नवाज शरीफ साहब के मुकदमात देख लीजिए, ख़त्म। शहबाज शरीफ साहब के केस देख लीजिए, खत्म। मरियम नवाज साहबा ने इवन 7 करोड़ रुपया नैब से वापस लिया। तो इनको कुछ सीखने की जरूरत है वहां पर। अब आइए जो फाइलें अब खुलेंगी तो क्या होगा। मेरे ख्याल में मैं कंवर दिलशाद साहब से मुत्तफिक नहीं हूँ, क्योंकि फील्ड मार्शल साहब के पास जितनी पावर्स है और जितनी ये नालायक हुकूमत है, उनको भी पता है वो कैसे इक़्तिदार में आए ना। फॉर्म 47 की बुनियाद पर आए हैं, तो उनको नहीं पता वो कैसे आए हैं। ये उनको जैसे कहेंगे वो करने को तैयार नहीं होंगे। क्या शहबाज शरीफ साहब हर काम का क्रेडिट फील्ड मार्शल साहब को नहीं देते? तो उनको खुद सामने आकर ये करने की क्या जरूरत है। क्योंकि कुछ अर्सा पहले हमने ये खबरें शहर इक़्तिदार में सुनी थी ना, जिस पर सुहेल वड़ाई साहब ने कालम भी लिखे थे, अस्करियत और अक्सरियत वाले। उसको ज़हन में लाइए कि वो नकाब उतार कर आएंगे। हाँ, वो अगस्त की 16, 17, 18 को जो कालम 4 लिखे गए थे उसको ज़हन में लाइए और देखिए कि एस्टेब्लिशमेंट वो कहती है कि हमने अपने हिस्से का काम कर दिया हुआ है, हम इनका बोझ उठाने को तैयार नहीं। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा था कि हम अब इनकी गैर ज़रूरी फरमाइशें पूरी नहीं कर सकते, हमारी तो कमर दोरी होगी। अब वो कमर टूटने का वक्त है, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम को जब आप सोचते हैं तो यही बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अंधाधुन उसको मंजूर करवाने में लगे हुए थे कि ब्रूट मेजॉरिटी की धमकी दी गई थी। जी, ब्रूट मेजॉरिटी की धमकी दी गई थी कि इसको मंजूर करवाना है, क्योंकि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में वो शिक हमने मंजूर करवानी है जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनल कोड का जिक्र था। लेकिन वो भूल जाते हैं कि उसमें दूसरी शिक्स क्या थी, दूसरा क्या कुछ लिखा हुआ था। वो सारे पॉइंट्स लोगों को कभी बताएं कि एस्टेब्लिशमेंट से कैसे सियासत से जान छुड़ानी थी, कैसे ताकतवरों का एहतसाब करना था, कैसे लूटा हुआ पैसा वापस लेना था, और कैसे बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने उस वक्त सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अमेरिका की जो थी कोंडोलीजा राइस 2007 में मुलाकात जब की थी और अपने लिए एस्टेब्लिशमेंट से वापसी का रास्ता मांग रहा था, तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी तो 2007 में ही खत्म हो गया था। अगर 2007 में नहीं खत्म हुआ था तो 2008 में जब हुकूमत के साथ नवाज शरीफ साहब बैठते हैं और 4 माह बाद उस हुकूमत से निकलकर काला कोड पहनकर सुप्रीम कोर्ट में इसी हुकूमत को गिराने के लिए जाते हैं, तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कहाँ था? खत्म तो हो चुका था। अब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो 26वीं आईनी तरमीम पे बड़े एक्टिव थे, 27वीं आईनी तरमीम पर बहुत खुश थे, अब फिर 28वीं तरमीम तो आपको करवाना पड़ेगी। और मेरे ख्याल में यहीं से इनके अंजाम का आगाज़ होगा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का पॉलिटिकल कैरियर जो है दागदार तो हो चुका। पीडीएम के दौर में जब आप फॉरेन मिनिस्टर बने थे, जब आपने सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स नहीं माने थे, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शंस की जो आपने मुखालफत की थी, और जब आइन में 26वीं 27वीं या 28वीं तरमीम की आप बात करते हैं तो ना आपके पास जमहूरियत वाला जो मंजन था वो बचा है और ना ही आइन के बानी वाला मंजन बचा है। अब आपके पास इतना ही मंजन बचा है कि आप भी इस्टेब्लिशमेंट की डोरियों से बंधे हुए वो सियासतदान हैं जिनको जब चाहे जैसे चाहें इस्टेब्लिशमेंट जहाँ चाहे इस्तेमाल करे और एक सियासी टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करने के बाद डस्टबिन में डाल दें। ठीक है, बहुत शुक्रिया करामा साहब का। नाज़रीन, करामा साहब हमारे साथ मौजूद थे। 28वीं आईनी तरमीम की जो बात गश्त है उस हवाले से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टांस है, जिस तरह करामा साहब ने बात की कि 26वीं आईनी तरमीम पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जिस तरह एक्टिव थे, अब भी होना चाहिए, क्योंकि उस वक्त आप जमहूरियत आपको बहुत याद आ रही थी। 26वीं में भी 27वीं में भी अभी भी जमहूरियत तक की बातें आपको करनी चाहिए। लिहाजा ये जो मामला थे इस पर बात हुई है। मज़ीद अपडेट के लिए हमारे साथ रहे, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।